एक दिन एक मछुआरा तेज गर्मी से बेहाल होकर नदी में कूद जाता है। फिर भी गर्मी नहीं जाती। गुस्से में वो एक बंदर को डांट देता है। बंदर डर जाता है और सोचता है कुछ बड़ा करना चाहिए। वो पहाड़ पर जाकर बादलों को बुलाता है और जोर जोर से नाचता है। बादल खुश होकर जमकर बारिश करते हैं। बारिश से नदी भर जाती है और पानी ठंडा हो जाता है। बंदर ठंडा पानी बाल्टियों में भरकर मछुआरे के तालाब में डाल देता है। मछुआरा मजे से नहाता है, लेकिन बंदर उदास हो जाता है क्योंकि उसकी मेहनत पर किसी ने ताली नहीं बजाई।